टेक्निकल सिलेस में आपका स्वागत है दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर कर देना। दोस्तों मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि हमारे फ़ोन में फ़ोन आता है, कॉल आता है, मगर आवाज़ नहीं आती है। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम क्यों आता है और कैसे सॉल्व करें, तो दोस्तों ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर कर देना। और वीडियो अच्छा लगा तो नीचे कमेंट में ज़रूर कुछ बताना। तो दोस्तों पहली ट्रिक मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों आपको क्या करना है, अपना आवाज़ फुल है क्या ये देख लेना है कि देखो दोस्तों ये अपने आवाज़ फुल किया है, ये मूड पर तो नहीं है, तो देख लो दोस्तों। और दूसरा ट्रिक है दोस्तों कि दोस्तों आप रिस्टार्ट करो दोस्तों फ़ोन को और कॉल लगाओ तो दोस्तों बराबर आ जाएंगी। और दोस्तों और एक ट्रिक बताऊंगा दोस्तों, कुछ भी नहीं हुआ ये दो ट्रिक से, तो दोस्तों आप लास्ट ट्रिक यूज़ कीजिए। तो दोस्तों आपको फ़ोन की बैटरी निकालना है और सिम निकालना है और वापस डालना है। और दोस्तों ट्रब ट्राई करिए तो दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। तो दोस्तों चौथी ट्रिक मैं आपको बताऊंगा। देखो दोस्तों यहाँ पे आपको ऊपर है ना हेडफोन लगाना है, हेडफोन लगाने के बाद आपको गाना प्ले करना है और निकाल लेना है, तो दोस्तों फ़ोन की आवाज़ आने लग जाएंगी। तो दोस्तों ये मैंने 4-5 ट्रिक आपको बता दिए, तो दोस्तों आप आसानी से कर सकते हैं। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया तो सब्सक्राइब कर देना, लाइक कर देना और शेयर कर देना। धन्यवाद दोस्तों ये आप ट्रिक यूज़ करिए, मुझे गारंटी है कि आप कर पाएंगे। धन्यवाद दोस्तों।